मित्रों नमस्कार। कविता आप तक कड़ी में आज मेरी कविता जागना। कोई तड़के सुबह तो कोई दिन चढ़े जगह है, मगर जगह हर कोई है। हर घर हर मोहल्ला जगह है, हर गांव हर शहर जगह है। हर झील हर तालाब जगह है, हर नदी हर समुद्र जगह है। रात बिताकर सिर्फ हम ही नहीं जगे, अपने अंधेरे की चादर और इत उत फैली अपनी सिलवटों को तह करती जोगन तो कभी बिरहन बनी, छोटी तो कहीं लंबी हर रात जगी है। कोई अकेले तो कोई किसी के साथ जगा है, विशालकाय वेल और कृष्णकाय चेरा संग जगा है। अपनी आँखें मलते कोई स्वप्न जगा है, तो अपनी पलकों पर नींद के शहद संभाले कोई कचास जगी है। कोई पूरी नींद सोकर हवा की मानिंद हल्का होकर तसल्ली में जगा है, तो कोई फिर से सो जाने की आस में जगा बैठा है। उदासियों में डूबा था शब भर, आज सुबह वह खुशियों के परों पर हो सवार जगा है। बीती रात कोई मंजिल मिली थी, मगर आज फिर सफ़र के असबाब के संग जगह है। दूब की नोक पर जमे ओस में, दूब की नोक पर जमे ओस में सूरज की किरण जगी है। नदी के पानी से बाहर आ तट की सैर को निकला घोंघा जगा है। बरामदे के छज्जे पर बने घोंसले की सरहद से बाहर की असीमित दुनिया को हसरत भरी निगाहों से देखता, उन्हें अपने पंखों में सब समेट लेने के अपने निर्दोष उतावलेपन के साथ नवजात कबूतर जगा है। मोहल्ले की महिलाओं की चकल्लस और उसके कहीं गहरे भीतर बैठी सदियों से स्याह रंग में दिखती आई गुलाबी उदासी जगी है। सूखे कुएं के मुंडेर का सोनापन और कभी चूहल से हर पल आबाद और गुलजार रहने वाली पनघट की साएं साएं करती वीराने में कोई बेसुरा राग बजाती हवा जगी है। रसोई से बैठक खाने तक अपने गुप्त और अलक्षित रास्तों से आवाजाही करती छिपकली जगी है। हालांकि उसके जागने और सोने के समय का ठीक ठीक अंदाज़ा करना ज़रा मुश्किल है। कनस्तरों में बंद अनाज के दाने जगे हैं। गई रात भर पेट माछ भात खाए और सुबह सुबह अपने पेट पर हाथ फेरते नीचे भूतल पर रहने वाले घोष बाबू जाग गए हैं। पूरे इलाके में मशहूर कच्ची बस्ती में रहने वाला और हड़िया भर माड़ पीने वाला रामशरण मुसहर भी जाग गया है। सांकल को खटखटाता घर का आलस्य जगा है। एक और सुबह जगे रह जाने के उन्माद में फुटपाथ पर फटे और धूल धूसरित कंबल में लिपटी जिंदगी जगी है। जंगल में आवारा चिलबिल और घर में घर भर का लाडला भाभी का चिलबिल्ला जगा है।
सीधे सादे दिखते लोगों की सयानी और कैशोर्य की दहलीज पर खड़ी जवानी जगी है। बीते शब उदासियों के मैखाने में डूबी आशा अपने हैंगओवर में डगमगाते कदम जगी है। बरगद की जड़ से लेकर शाखों तक धमा चौकड़ी करने वाला चिखूरा जाग चुका है, ऐसे कि कभी सोता हुआ दिखा ही न हो। सदा की भांति अपने पैने दांतों को और पैना करने के कारोबार में तल्लीनता से जुट गया है। शहर के बाहरी हिस्से में हाल ही में बने नए पुलिस पोस्ट पर इधर कुछ दिनों से रोज़ खड़ी दिखती भिखारिन के कटोरे में इक्के दुक्के चिल्लर जगह हैं, तो पुराने शहर में स्थित चुंगी खाने में बड़े बाबू का कभी न सोने वाला लालच एक बार फिर जगा है। त्रिपिटक से निकल बाहर बुध उठे हैं तो बीजक से उठकर कबीर के पद जाग गए हैं। गांव के परनाले के किनारे एक बच्चे द्वारा चूस कर फेंक दिए गए आम की गुठली से बीजांकुर जाग उठे। गज़ल की रदीफ और काफ़िए की बंदिश से बाहर आ बुत जाग गया है, तो अपने कांपते हाथों में छेनी हथौड़ा थामे सुबह सुबह नमक और गर्म पानी के घोल से गरारा करते शहर के सबसे वृद्ध और नामी बुतराश जग्गू मियाँ भी जग गए हैं। दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान के तालिबानी बुत चिकनों की जमात भी जागी हुई है, जो अपने विनाशकारी मंसूबों को दुनिया भर में अंजाम देने की नापाक कोशिश में है, और जो जग्गू मियाँ जैसे कलाकारों की साधना को मिट्टी में मिला देना चाहती है, शिल्प इतिहास के गौरवशाली पृष्ठों को कोरा कर देना चाहती है। बरसों से छापे जा रहे झूठे घोषणा पत्रों से उठकर उन्हें वापस कोरा करने की अपनी अनूठी जिद लिए इस सुबह कुछ सच्चे शब्द जगे हैं। ताश के पत्तों से उठ बेगम जाग गई है। विशाल कौरव सभा में चौपड़ की बिसात पर लगा दी गई द्रौपदी की हुंकार और उसका विद्रोह जगा है। अब तक हजारों रोटियां बेल चुकी और सैकड़ों बार दर्जनों लोगों की जठराग्नि बुझा चुकी अपनी चिकनी और श्रमशील काष्ठ त्वचा को स्वयं ही निहारती रसोई में पड़ी बेलन जगी है और लुढ़कती हुई आ गई है बाहर ताक झांक करने डाइनिंग स्पेस तक। अरसे से लोगों को स्वस्थ रखने में अपने तई सहयोग करती और अपने कांटों के साथ हरदम तनी दिखती भटकटैया जाग चुकी है। हिंदी व्याकरण की किताब से बाहर निकल और रोज़मर्रा की दुनियादारी में आकर पसर सारी भाववाचक संज्ञाएं आज एक बार फिर जगी हैं, जाग उठे हैं उपसर्ग और प्रत्यय उनके साथ। सप्ताहांत के आलस्य को फटकारता सोमवार जाग उठा है। मकतब और मक्तल जाग उठे हैं। कारखाने का बजर और कारतूस में बंद बारूद जागे हैं। मछलियों का चपल झुंड और मछुआरिन का अनथक
संकल्प जगा है। एक दूजे से बनते और एक दूजे को बदलते मिथक और इतिहास जाग गए। एक दूजे को तकते हैरानी से तो कभी परस्पर मुस्कुराते पलकों ही पलकों में। देर रात नवयौवना की हथेली में रची गई मेहंदी अपनी खुशबू और अपने अरमानों के संग जाग उठी है, तो जीवन के उत्तरार्ध में वृद्धा की गठिया की पीड़ा और वृद्ध के गलसुए की सूजन जाग उठी है। अपने गर्दों गुबार को झाड़ अदालत का परिसर जगा है। डर सह में नए गवाह, डरे और सह में नए गवाह, और उन्हें तोते की तरह उनका बयान रटाते मंजे मंजाए पुराने वकील जाग उठे। इंसानों को अपना हुनर सिखाते झाड़ियों में जमे गिरगिट जाग गए। गली की धूल और चबूतरे की धूप जाग उठी है। कुनमुनाती हुई सच से लिपटा झूठ और झूठ में बैठा सच जाग उठा है, अपने अपने आवरणों से आकर बाहर। डैम का टरबाइन, शराब खाने की बाइन, जेल की टावर और तेल के टैंकर जाग गए हैं, अपने उन्माद, नशे, ऐंठन और रफ्तार में। डाक खाने की चिट्ठी, डाक बंगले की गिटपिट जाग उठी है, खाकी थैले से बाहर आती और अपने ऊपर की गर्द झाड़ती हुई। दर्शक बनता दृश्य और दृश्य बनते दर्शक जाग उठे हैं। गो की दुनियादारी के तमाम रंग ढंग एक दूजे की आवाजाही में एक दूजे की चादर ओढ़े जाग उठे हैं। अनंत ब्रह्मांड के अनंत जीव और पदार्थ अपनी स्थानिकता से आगे बढ़ 2 कदम अपनी व्यापकता की हुमक और धमक के साथ जगे हैं। राज परिवार की विलासिता को तुच्छ समझता कोई तथागत जगा है, तो विगत के कंधे पर उचकता हमारा आगत जगा है। यह सब देखता और सोचता कैसे सोया रहता भला मैं। जगा है मेरे भीतर का अध बना कभी, अध मरा, अध टूटा और अध जला इंसान जगा है। मेरा अनावृत सौंदर्य बोध, मेरी अध ढकी वासना जगी है। असहिष्णुता और अमर्यादा जगी है। जागने को लेकर बेमौसम उपजे मेरे ही हालात जैसे टूटे फूटे और कुछ बिखरे से मेरे विचार जगे हैं। जगा है स्वयं मेरा आत्म, मेरा वाहे, मेरा रहस्य, मेरा आत्मबोध, मेरी आत्मविस्मृति और मेरा अनावरण। मेरी सांस जगी है। मेरे भीतर सोई कोई आस जगी है। जगा है मेरा जुनून, मेरा औघड़, मेरी कपोल कल्पना जगी है। जो इस कविता में नहीं आ पाए वे सब भी तो आखिर जाग गए हैं। सोई हुई हर चीज़ जाग गई है। मुझसे अलक्षित या लक्षित क्या फ़र्क पड़ता है। बस उनका जागना और सही मायनों में जागना महत्वपूर्ण है। कुछ यूँ कि फिर किन्हीं मतलब परस्त सत्ता लोलूप जनों की चिकनी चुपड़ी बातों में वे न आएं, कि उनका जागना कोरे समीकरणबाजों की नींद उड़ा दे, कि वे सिर्फ अपनी आँखों से ही नहीं अपनी सोच और अपने दर्शन से भी जागृत रहें और रखें दूसरों को भी। कुछ ऐसे जगें कि उनके जागने से उनके चारों ओर सही मायनों में और अस्थायी रूप से अंजोरा फैल सके, कि उनका जागना उनके परिवेश का जागना बन जाए। दुनिया की सारी भाषाओं और बोलियों में जागने के लिए बेशक अलग अलग शब्द हैं,
मगर जागना सब जगह एक जैसा है। जैसे भांति भांति रंग रूप के इंसान इंसानियत की तुला पर एक जैसे दिखते हैं, वैसे ही जागने की चमक हर एक आँख में एक सी है। शुरू में उनिंदी और अलसाई, और फिर खूब तुर्श और तेज तर्रार। जागना दुनिया की सबसे खूबसूरत क्रिया है। जागना दुनिया की सबसे खूबसूरत क्रिया है। धन्यवाद।